हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त माजा। आप लोग देख रहे हैं रिमझिम यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में आप लोगों को सिखाऊंगा, अगर आपका घर का दरवाज़ा खोलने की टाइम पर, बंद करने की टाइम पर अगर ऐसे कैरेत कैरेत आवाज़ करते हैं, ऐसा कुछ आवाज़ आते हैं तो हम लोगों को ना बहुत परेशान करते हैं, है ना दोस्तों। तो खोलने की टाइम पर, बंद करने की टाइम पर ऐसा जब आवाज़ आता है हम लोगों को बहुत बुरा लगता है ना। तो इसको आप कैसे ठीक कर पाओगे, आज की वीडियो में आप लोगों को सिखाऊंगा। आप घर बैठे इसको बड़ी आसानी से ठीक कर पाओगे। बहुत आसान है इसको ठीक करने का तरीका। तो मैं आज की वीडियो में आप लोगों को सिखा दूंगा, तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहना। तो आइए देखते हैं इसको कैसे ठीक करते हैं। तो दोस्तों, दरवाज़ा का जो आवाज़ है ना, उसको ठीक करने के लिए आप लोग क्या करोगे, ये जो भेसलिन है, एक भेसलिन ले लो। भेसलिन लेने के बाद आप लोग क्या करोगे, ये जो भेसलिन है इसको थोड़ा लेके वो जो दरवाज़ा का जो कब्जा है ना वहाँ पर लगा लेना। उसके बाद उसका जो आवाज़ है वो ठीक हो जाएगा। अगर आपका घर में भेसलिन मौजूद नहीं है, आप लोग क्या करोगे, आपके पास तो सरसों का तेल है ना, आप लोग क्या करोगे, ये जो सरसों का तेल है, सरसों का तेल आप लोग 2-3 बूंद एक छोटा सा कोपरा में डाल के लेना। 2-3 बूंद तेल एक कोपरा में डाल के लेना। उसके बाद आप लोग क्या करोगे, ये जो तेल है ना इसको वो जो दरवाज़ा का जो कब्जा है वहाँ पर लगा लेना। तो कैसे लगाना है मैं दिखा दूंगा, आइए देखते हैं। आप लोग क्या करोगे, ये जो ऑयल है ना इसको ऐसे दरवाज़ा का जो कब्जा है यहाँ पर लगा लेना। ऐसे यहाँ पर कब्जा का ये जो जॉइन है ना यहाँ पर लगा लेना। ऐसे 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 लगाना, फिर अंदर में लगाना। दरवाज़ा का जो कब्जा है उसका बाहर में लगाना और अंदर में भी लगाना। ऐसे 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 लगाना, ऐसे लगा देना। दरवाज़ा में जितना भी कब्जा है ऊपर में है तो ऊपर में लगाना ऐसे, फिर नीचे में लगाना। नीचे की साइड में जो कब्जा है सभी कब्जा में लगाना। ऐसे ऐसे लगाना, फिर बाहर से लगाना ऐसे। फिर ऊपर में लगाना, जितना भी कब्जा है सब कुछ ऐसे ऑयल लगा लेना। कपड़ों में ऐसे, कपड़ों में एक छोटा सा कपड़ा में ऐसे 2-3 बूंद तेल डाल के ऐसे लगा लेना। उसके बाद दोस्तों देखिए, ये जो दरवाज़ा है, ये दरवाज़ा का आवाज़ बंद हो गया। दोस्तों देखिए, देख लिया ना दोस्तों। देखो, ये जो दरवाज़ा है इसका आवाज़ बंद हो गया, है ना दोस्तों। ऐसे लगा लेना। अगर आप भेसलिन से ठीक करना चाहते हो, भेसलिन की मदद से आवाज़ को ठीक करना चाहते हो तो भेसलिन ले लेना। ऐसे थोड़ा सा भेसलिन लेना। भेसलिन लेने के बाद आप लोग क्या करोगे, ये जो भेसलिन है इसको ऐसे लगा लेना। ऐसे लगा लेना। दरवाज़ा का जो कब्जा है ना यहाँ पर लगा लेना। ऐसे ऐसे लगा लेना, सभी पर लगा लेना। बाहर की साइड में भी लगा लेना। ऐसे बाहर की साइड में भी लगा लेना। उसके बाद दोस्तों, आपका जो ये प्रॉब्लम है, दरवाज़ा का जो आवाज़ है ये सॉल्व हो जाएगा, या बाजेगा नहीं। आपको और दूसरा बार परेशान नहीं करेगा ये आवाज़। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और चैनल में नई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसको भी बजा दीजिए। अगले वीडियो में फिर से मुलाकात होगी। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।